बड़ी उदास हो गई है और बड़े प्यार से समझा रही अपने श्रीमान जी के लाने और कह रही, अरे हाँ हो सजना, अरे हाँ हो सजना, कौन सोत मन में भाग गई, अरे हाँ हो सजना, कौन सोत मन में बस गई। देखो भैया, हमारे मनोज भैया की तरफ से 200 रुपया मिल रहे हैं इसी बात पर, और ये बहुत अच्छा पैड बजाते हैं, बहुत ही सुंदर ये पुरस्कार प्रदान कर रहे हैं। स्वागत है। बोली, अरे हाँ सजना, अरे हाँ सजना, बेलतियाँ काहे भूल गए, अरे हाँ सजना, बेलतियाँ काहे भूल गए।
रही क्या कह रहे अरे हैं? हाँ हो सजना अरे हाँ हो सजना हमने तुम खाजा है अरे हाँ हो सजना हमने तुम खाजा है अरे हाँ हो सजना हमने तुम खाजा है फिर रसिया फिर रसिया लगाए लेने सजनवा बेला दे साजा हसना काहे इतना लगे तो देने सजनवा बेला दे साजा देख लो सामने सजनवा मोरे अंगनवा तो हंस हंस करो सत्कार मोरे अयो सजनवा मोरे अंगनवा हंस हंस करो सत्कार मोरे अयो सजनवा मोरे अंगनवा हंस हंस करो सत्कार मोरे देखो कछु जने स्वापा बांधे चले आ रहे और का सभी बंदियां आए हैं और देखो कछु जने हैं नाक छिदी कान छिदे और का और कछु जने की चांद कड़ी सपा चट ये इसे तो बेटियां नहीं है सभी को स्वागत करने आई आइयो सो आइयो सजनवा मोरे अंगनवा हंस हंस करो सत्कार मोरे आइयो सजनवा मोरे अंगनवा हंस हंस करो सत्कार मोरे बंडों वाले आ गए। आओ अरे तो मेरे स्वागत में पूरी बनाई, बोली राम जी अच्छी अच्छी पूरी बनाई मैंने घी की कड़ी। ये तो मेरे स्वागत में पूरी बनाई और राजा ने की दार बोलेगा। मेरे स्वागत में पूरी बनाई और राजा ने की
ढोलक वादक वे भी आ गए हैं स्वापा लगा के। ओ सैया आए हैं कैसे। अरे तो मेरे स्वागत में लड़ूगा बनाए। बोली हमें पता है कि हमारे सजन समधी घर लड़ूगा पसंद है। आओ ठीक है भाई बाबूलाल रजपुरा भाई जे आ गए देखो। ए तो मेरे स्वागत में लड़ूगा बनाए। बर्फी कचौड़ी दार मोरेला। ए तो मेरे स्वागत में लड़ूगा बनाए। बर्फी कचौड़ी दार मोरेला। ये तो मेरे स्वागत में लड़ूगा बनाए। बोली सभी का चुप पसंद है। बनाओ चलो। ये तो मेरे स्वागत में लड़ूगा बनाए। बर्फी कचौड़ी दमदार मोरेला। ए आइयो सजनवा मोरे अंगनवा। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। और सोहन भैया के लाने का बनाओ। सुनो तो वे का कह रहे के का बनवाओ। कैसी कैसी मुस्कुरा के ढोलक बजा रहे। इन्हें पैस दो अच्छो अच्छो माल। सुनो तो वे का कह रही उनके लाने। का कह रहे। अरे तो मेरे स्वागत में चटनी बनाई। चाट लो। और का ये तो मेरे स्वागत में चटनी बनाई। ये सावरे आम के अचार मोरेला। अयो सजनवा मोरे अंगनवा। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। ओ बोली सुनो तो हमने का स्वागत में करो है तैयार। आओ जे रवि भैया आ गए डीजे लेके। इन्हें पैस दो कछु। सुनो तो पैसे नहीं है। अबे टूड़ा वाले मनोहर आ गए उन्हें पैस दो कछु। अरे तो मेरे स्वागत में सीढ़िया सजाए। बोली अच्छी अच्छी व्यवस्थाएं कर ली हमने अपने सजन समधियन के लाने। ये तो मेरे स्वागत में सीढ़िया सजाई। कोड़ा मधुरे भरे तार मोरेला। मेरे स्वागत में सीढ़िया सजाई। कोड़ा मधुरे भरे तार मोरेला। अयो सजनवा मोरे अंगनवा। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। अयो सजनवा मोरे अंगनवा। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। हंस हंस करो सत्कार मोरेला। प्रिया चरत से पर के रैया। तिरिया चरत से पर के रैया। तिरिया चरत से पर के रैया।
शरत से पर के रहिया तेरी क्या शरत से पर के रहिया तेरी क्या शरत से पर के रहिया। जय हो। तीन लोग तेरी यहाँ से हारे तीन लोग तेरी यहाँ से हारे तीन लोग तेरी यहाँ से हारे तीन लोग तेरी यहाँ से हारे। जा सबसे के दैया जा सबसे के दैया तेरी जा शरत से पर के रहिया तेरी जा शरत से पर के रहिया। आखिरी बात सुनिए आप कितनी अच्छी रचना करी हमारे सम्मानीय रसिया जी ने। वो कह रहे हैं जय हो। रसिया जन्म जन्म खातर के रसिया जन्म जन्म खातर के रसिया जन्म
परत नहीं आते सास रे सुबलम लवावे आ जइया मायके में परत नहीं आते सास रे सुबलम लवावे आ जइया ये मायके में परत नहीं आते सास रे सुबलम लवावे आ जइया याद आ रही मुझे छोड़े नहीं जा रहे उनकी लाइन ये कह रही कि आप तो आ जाओ हमें चैलेंज नहीं कर रहा और जाके नहीं लो आगे जाओ तुम तो हमें बोली राम जी बहुत बुरा लगत है जो दिन जैसे जैसे कट जा लेकर फिर कह रही नहीं देखो ये परत नहीं आते सास रे बलम लवावे मायके में परत नहीं आते सास रे बलम लवावे आ जइया बोली अरे हाँ सजना अरे हाँ सजना सब दिन झूलत नैनवे अरे हाँ सजना सब दिन झूलत नैनवे मतलब उन्हें दे ही नहीं दिखाऊ दर्शन में गए अच्छा देखो तुम क्या प्रेम है पति पत्नी अरे हाँ सजना सब दिन झूलत नैनवे जिया राम परत नहीं आते सास रे बलम लवावे आ जइया परत नहीं आते
अरे हाँ हो सजना उठत फरूली अंग अंग में हाँ हो सजना उठत फरूली अंग अंग में कह रही हमारा रोम रोम खड़ा हो जाए जब तुम्हारी याद आता ना और का पूरा रोम रोम खड़े हो जाए पत्नी को इतनी याद आ रही पत्नी की देखो आप। अरे हाँ हो सजना उठत फरूली अंग अंग में अब बोली सुना तो का कह रही आसमान से भरे रतन साथ रे बलम नवाबे परत नहीं आचन साथ रे बलम नवाबे क्या बात है आखिरी बात बोली कह रही का कह रही अरे हाँ हो सजना अरे हाँ हो सजना पल का बिछा हो स्वागत में बोली अगर आप हमें लुआवे के लाने आओ तो हम बहुत प्यारो स्वागत करें आपको स्वागत में देखो पल के बिछारी पत्नी ही अगर तुम आई ना अरे हाँ हो सजना पल का बिछा हो स्वागत में अरे हाँ हो सजना पल का बिछा हो स्वागत में बोली द्वारे में ये द्वारे में जाना मधुर वारे ने साथ रे बलम नवाबे आइया ये माए में बरत नहीं आते ने साथ रे बलम नवाबे आइया ये माए में बरत नहीं आते
छोड़ दई संसारी, हमने छोड़ दई संसारी, काहे मारत ये कटारी, काहे मारत ये कटारी। हमने छोड़ दई संसारी, काहे मारत ये कटारी, एकदम जियारा जला रही, एकदम जियारा जला रही, काहे छोड़ हमें तुम जा रही, काहे छोड़ हमें तुम जा रही। गए कहाँ गए वादा, कहाँ गई कसमें, कहाँ गए वादा, कहाँ गई कसमें, तुमने तो के दई थी दसमें, तुमने तो के दई थी दसमें। देखो बेचारों को प्रेमी बहुत उदास हो गो और अपने मन की बात बोल रखाए। कहाँ गए वादा, कहाँ गई